पंजाबचे आम आदमी पार्टीचे खासदार राघव चड्डा यांनी श्री साईबाबांच्या मध्यान्ह आरतीसाठी उपस्थित राहत श्री साईंच्या समाधीचं दर्शन घेतलं यावेळी संस्थांच्या वतीनं मुख्य कार्यकारी अधिकारी गोरक्ष गाडलीकर यांनी त्यांचा सत्कार केला खासदार श्री राघव चड्डा आम आदमी पार्टी पंजाब यांनी मध्यान्ह आरतीला उपस्थित राहून श्री साईबाबांच्या समाधीचं दर्शन घेतलंय दर्शनानंतर श्री साईबाबा संस्थांच्या सा वतीनं मुख्य कार्यकारी अधिकारी गोरक्ष गाडलीकर यांनी त्यांचा सत्कार केला वे उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी भीमराज दराड़े जनसंपर्क अधिकारी दीपक लोखंडे आदि यह उपस्थित होते शिरडी आकर साई बाबा के दरबार में नतमस्तक होकर हमेशा इतनी ऊर्जा इतनी शक्ति मिलती है और मुझे लगता है कि यहाँ जितने श्रद्धालु आते हैं जितने बाबा के भक्त आते हैं वो यहाँ आकर अपना सब कुछ अपने सारे गम अपनी सारी परेशानियाँ सब बाबा के दरबार में छोड़कर चले जाते हैं और बाबा उनके जीवन से सारे कष्ट निकाल देते हैं ये मैंने स्वयं भी महसूस किया है कि साईं बाबा के दरबार में आकर आप कोई आप मान लीजिए आपके मन में कोई भाव है और वो आप बाबा के सामने नहीं भी बोल पा रहे हैं तो भी बाबा उस भाव को समझ कर उस भाव का हल आपको दे देते हैं और आ, मुझे तो मैं जब यहाँ आता हूँ एक नई ऊर्जा मिलती है एक नई शक्ति मिलती है और मेहनत से काम करने का मन करता है और तंदुरुस्ती मिलती है खुशहाली मिलती है मैं आ, बाबा करें कि लगातार उनके दरबार में आते रहें ऐसे मत्था टेकते रहें नतमस्तक होते रहें और आ, मुझे तो लगता है कि आ, जब थोड़े हफ़्ते बीत जाते हैं और मैं शिरडी नहीं आता तो मुझे बेचैनी से होने लग जाती है तो जब आ, मन करता है जब बाबा का बुलावा आता है जब बेचैनी होती है मैं यहाँ आ जाता हूँ और बाबा के दरबार में मत्था टेकता हूँ और आ, बहुत ऊर्जा मिलती है बस मैं बाबा के दरबार में यही प्रार्थना करता हूँ कि सब फले फूलें सबके घर में खुशियाँ आएँ सबके विघ्न सबकी समस्याएं कष्ट जो भी जीवन में है वो सब बाबा हर लें और सबको सद्बुद्धि दें तंदुरुस्ती दें और अपना आशीर्वाद दें ओम साई राम पंडरीनाथ पगार सी चौबीस तास शिरडी मिस धलीना परिसर ताजी अपडेट अहो मग आजच सी चोवीस तास या आपल्या यूट्यूब चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा आणि बेलायकनवरती क्लिक करायला अजिबात विसरू नका